एक घना जंगल था जहां एक तोता और एक कबूतर बहुत अच्छे दोस्त थे। दोनों हर दिन साथ घूमते, खाते और बातें करते। तोता बहुत चतुर था और कबूतर बहुत शांत और समझदार। एक दिन की बात है, एक शिकारी जंगल में आया और उसने एक जाल बिछा दिया। कबूतर तो बहुत भूखा था। जैसे ही उसने जमीन पर अनाज देखा, वह नीचे उतर गया। तभी वो जाल में फंस गया। कबूतर फड़फड़ाने लगा, लेकिन जाल बहुत मजबूत था। तभी तोता आया। तोता पेड़ पर बैठा सब देख रहा था। उसने नीचे उतरने की गलती नहीं की। उसने जल्दी से सोचा, अब क्या करूं? तोता उड़कर गांव में गया और एक संत बाबा को बुला लाया, जो घायल पक्षियों की मदद करते थे। बाबा कबूतर को देखकर बोले, डरो मत बेटे, मैं तुम्हारी मदद करता हूं। उन्होंने धीरे धीरे जाल काटा और कबूतर को आजाद किया। कबूतर बोला, तोते भाई, अगर तुम ना होते तो शायद मैं आज जिंदा ना रहता। तोता मुस्कुराया और बोला, दोस्ती में मदद करना ही सच्ची दोस्ती होती है। और इस तरह तोता और कबूतर की दोस्ती और भी गहरी हो गई। वे हर रोज साथ उड़ते और बाकी पक्षियों को भी सिखाते, मुसीबत में कभी दोस्त का साथ मत छोड़ो।